आज पर बहुत स्वागत है आज की वीडियो में आप जानेंगे लड़ु को पाल जी को पर भू को सबसे जादे क्या प्रिया होता है तो फ्रेंस सबसे जादे क्या नाम परसंद है जिसके लेने से भगवान बहुत जादे परसंद हो जाते हैं लड़ो गोपाल जी बहुत जादा परसन होते हैं सबसे जादा प्रिया है राधारानी का नाम राधारानी लड़ो का नाम लेने से लड़ो गोपाल जी बहुत परसन होते हैं और आप सुबह उठाते समय रात में सुलाते समय अगर लड़ो गोपाल जी के सामने राधे राधे नाम का इसमर्ण करते हैं तो लड़ू गोपाल जी बहुत जादा परसन होते हैं क्योंकि राधारानी का नाम सुनते ही लड़ू गोपाल जी बहुत खुश बहुत परसन हो जाते हैं राधा रानी मानिए लड़ू गोपाल जी का लड़ू गोपाल जी अगर सरीर है तो आत्मा राधा रानी जी है इसलिए राधा नाम का इसमन लड़ू गोपाल जी के सामने जरूर करना चाहिए फ्रैंट से लड़ो गोपाल जी को सबसे जादे पसंद क्या है भोग भोग में आप लड़ो गोपाल जी को सबसे जादे पसंद होता है लड़ो और माखन मिश्री का भोग लड़ो गोपाल जी जब बाल सब रूप में लीला करते थे तो तब भी उन्हें माखन मिश्री दूद दही बहुत जादा प्रिया था वहाँ गोपियों के घर से चुरा-चुरा के माखन खाते थे यह बहुत अधुत लिलाई अपने बच्पन में की है क्योंकि लड़ू गोपाल जी को माखन मिश्री बहुत जादा प्रिया है बहुत जादा प्रिया है इसलिए आप लड़ू गोपाल जी को माखन मिश्री का भोग अपने में एक दो बार जरूर लगाए लगाई और फ्रैंड्ड से सबसे और क्या प्संद लड़ू गोपाल जी को पसंद है चंदन चंदन लढ़ू गोपाल जी को बहुत प्रिय होता है चंदन और चंदन लट्डूग उपाल जी के मस्तकestyle बाथे पर हमेशा लगाना चाहिए और चंदन लगने से भी लट्डूग उपाल जी बहुत जाधा परसंद होते हैं लट को रटूग उपाल जी को और क्या चीज़े पहनानी चाहिए एक आदिशी में और पूर्णिमा वाले दिन भी लड़ू गॉपाल जी को पीले के लड़ू की पहुशाक पहनाते हैं तो वह बहुत परसंद होते हैं क्योंकि उनको बहुत जादे प्रिया होता है पीला रंग जब लड़ू गॉपाल जी को प्रभू को पीत करते हैं और तुलसी पत्ता भी लड़ू गॉपाल जी को बहुत जादे प्रिया होता है तुलसी पत्ते के बिना तो लड़ू गॉपाल जी भोग भी स्विकार नहीं करते हैं इसलिए तुलसी पत्ता जरूर परभू के पास भी रखना चाहिए और लड़ू गॉपाल जी को परसन हो जाते हैं और स्विकार करते हैं इसलिए तुलसी पत्ता आप जब भी लड़ु गोपाल जी को भोग लगाए तो तुलसी पत्ता रखकर ही लगाए या घंटी बजा कर भी आप लड़ु गोपाल जी को भोग लगा सकते हैं यह सब चीजे लड़ु गोपाल जी को पालको पालकी